The mere mention of Rajasthan conjures up images of splendor and grandeur, of Maharajas and polo players. But the state offers a much more heterogeneous palette of nomads and wandering minstrels. Fierce clansmen who can, even today, bring a government to its knees. Traditionally, the Rajputs were the rulers, the fighters, the usually benevolent patrons. They gave work and protection to the artists and artisans, the craftspeople and the tillers of the soil. They fought great wars to protect their land and people and for the honor of their women. For posterity, they needed their exploits recorded, and the keepers of their genealogy were the manganiyar. The manganiyar did their patrons, the yajman, proud by keeping their histories alive in verse and song. The earliest reference to the manganiyar is in the census of 1891, where they are attributed as Muslims, originally called dholis, musicians who play the sarangi or rabab and sing in a strange, vibrant style. In fact, the rabab mentioned in the census volume is still a part of their music, now renamed the kamaicha. The manganiyar repertoire consists of ballads and epics recounting heroic exploits and romantic yearnings, and of devotional songs. Today, the manganiyar are spread in many villages around the state, especially in the districts of Barmer and Jaisalmer. Ramsar village, an hour's drive from Barmer town in western Rajasthan, is home to 50 families of the manganiyar. To the visitor's eye, this part of Ramsar might look like any other village. Dusty, dirty, nearly squalid. But to the ear, the uniqueness is evident, for music spills out of every nook and cranny. Thank you.
In spite of the songs of love and liberation, the manganiyar remain a strongly patriarchal community. Even though equally talented, the women never give public performances, though their music permeates their homes. One woman changed this forever. This is Rukma Bai manganiyar, age 50. To date, the only woman manganiyar singer to give public performances. मैं मंगनियार हूँ दरबार का राजा महाराजा का, तो मेरी खेती भी ये है, तो मैं गाना कोई गाने के लिए सीखने के लिए नहीं जाता हूँ। मेरे पिताजी गाता है, मेरी माताजी गाती है, मेरी नानी माँ गाती है, तो घर में ही गाना जो सुन के उन सीख लिया। Struck by polio at the age of one, Rukman lost use of her legs. At about the same time, her father died. At 20, she was married and had 3 children in quick succession. Soon, she lost her husband and had no one to support her. One day, she heard of the Rani Bhatiani temple where many people went for cures. Driven to desperation, she found herself in the temple, awaiting a miracle. उरे बाद में रानी भटियानी का
आस्थान है वे ऊपर मैं गाना गाया तो रानी भटियाणी का सोला वे रानी भटियाणी मेरे पसंद हो गई तो वो मेरे आवाज़ खोल दिया वो मैं मगज में वो रानी भटियाणी का गाना घुस गया तो फिर मैं मेरी तमन्ना है कि मैं गाना बहुत अच्छा गाऊं तो मैं पगाम चल नहीं सकते तो मेरा बच्चा छोटा छोटा था इनको पालन पोषण हो जाए Memories of her childhood must have flooded Rukman, of being carried on her mother's back as she went to sing for the women of the Yajman's family. Ancient songs and ballads poured out of Rukman and soon she was singing for the Yajman women's festivities in her own right. Word of her talent spread. उरे बाद में कमल कोठारी रूपावन संस्था जोधपुर वाला तो उनको चिट्ठी भेजी मेरे को कि भाई सब मर्द लोग तो आते हैं औरत मेरे प्रोग्राम में नहीं है तो इसी तरह का कोई औरत आ जाए तो मेरे कार्यक्रम अच्छा रहे द लेट कोमल कोठारी फेमस एथ्नोम्यूजिकोलॉजिस्ट वॉज परहैप्स द पर्सन मोस्ट रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग द म्यूजिक ऑफ द मांगनियार एंड लांगा नोन टू द वर्ल्ड स्टडीइंग रिसर्चिंग इट मैं कोमल जी के पास चली गई वो जाते मैं गाना गाना शुरू किया कोमल जी को प्रश्न आ गया तो भी कोमल जी बोले कि दोनों पगा से विकलांग कुछ भी मेरे को चिंता नहीं है रुकमा जी का गला ये गाना मना प्रश्न आ गया तो मैं रुकमा जी को कहाँ पाँच कुंटरी घुमाएंगे फिर हो सकता है तो इनका मैं पाप ठीक करा दें Rukman was presented in Jaipur and was a huge success. A string of concerts followed. With Komalji's help and encouragement, she started touring internationally. Ure Badra Meena, BBC Nandan Komalji ke saath mein. To wo Komalji le gaya the Birum Goro hai, Angrez. To wo BBC Nandan mein rehte, to unko program tha. Un program karke main paas hi aa gayi. पूरे भाद्र महीना अपने राजस्थान में मैं रुकमा एक ही लेडीज गाने वाली हूँ Rukman's prominent position amongst manganiyar artists today did not come without a lot of heartburn from those immediately surrounding her. This included her mother. Her mother still occasionally sings in her home, albeit with a parda. In spite of knowing Rukman's dire straits, she did not approve of her daughter's decision to throw off the veil and the family maryada and to go public. Rukman's younger son Ghafoor, who also often accompanies her, had an interesting story to tell us about these feuds and attempts to stop Rukma. तो मंगनियारा ने हमारे समाज वालों ने
बोला के ये तो गैरगर्दी पार्टी के अंदर घूमती है नशे है वहाँ पे जाती है नाटक करती है मेकअप करती है फलाना है हमारा बहुत बुरा लगता है इसलिए इसको ख़त्म कर दो। ये माने तो ठीक है नहीं तो इसको ख़त्म कर दो। तो हमारे एक मामा था बादू नाम करके वो ख़त्म हो गया अभी। वो चाकू चुरे लेकर दाल शराब पी के जब हम छोटे थे और हमारी नानी के पास और हमारी पड़ नानी के पास ये रहते थे तो वो आके वहाँ पे बोतलें फोड़ता था चाकू चुरी बताता था मैं तेरे को मार दूंगा नशे कर दूंगा। फिर ये परेशान हो गई इसने देखा भाई ऐसे तो ये मानेंगे नहीं। कोमल दादा के पास जाए कोमल दादा क्या बोले कोमल दादा को जाकर बोला भाई मैं आज से आइंदा से आपको प्रोग्राम नहीं करूँगी। कोमल दादा वो तो ठंडे दिमागे थे उन्होंने बैठ के कोई रिपोर्ट बनाई रिपोर्ट बना के तो ये तो तेरे पास रख और अब तू चला जा बाड़मेर कोई तेरा नाम नहीं लेगा। एक दूसरे उनको तो वो जान पहचान बहुत थी उन्होंने फ़ोन किया कोई दिल्ली गया कोई कहाँ पर गया तो आ गया थाने के ऊपर। तो थाने के अंदर पहले भी कोमल दादा के बाद रूसी फ़ोन आ गया था भाई रुकमा आ रही है और आप इनकी रिपोर्ट मत पकड़ना। एक मेरी ये नानी एक मेरी वो पढ़ नानी इनको भी उन्होंने समाज वालों ने भिड़ा दिया ये भी मेरी माँ के खिलाफ तो गई। ये बोले कि हाँ बिल्कुल राइट बात है ये तो एयर गेयर पार्टी है ये ऐसी रंडी हमारे चाहिए नहीं। मेरी नानी और मेरी पढ़ नानी और एक मेरा माम नाना ही होता था वो उसका भाई था बादू नाम करके वो सीधे गए थाने थाने जाके वहाँ पे रिपोर्ट लिखवा रहे सर ये ऐसी है ना हमारे वो भगा के लेके चला गया ये बच्चे छोड़ के चले गए हम तो छोटे हमको बोलना नहीं आता था ये बच्चे तीन बच्चे ये छोड़ के चले गए ये भी छोटी थी। तो थानेदार ने बोला भाई एक घंटा डेढ़ घंटा रुक वो खुद आ रही है वहाँ भी गई वहाँ पर जाके ये चुपचाप बैठी है भाई बोलने तो ये सारे बोल रहे हैं ये एयर गेयर पाल्टी है ऐसी है फलाना ढेंगड़ा पूछड़ा। तो थानेदार ने बोला भाई रुकमा ये ऐसे तेरे खिलाफ तो बात कर रही है रिपोर्ट दर्ज करवाई है अब क्या है तो सर मैं हूँ एयर गेयर ये कह रहे हैं ये कम से कम 15 आदमी कह रहे हैं मैं एयर गेयर ही हूँ ये सब खड़ी इनके अंदर आपको एक ही एयर गेयर नहीं दिख रहा है क्या ये सब शरीफत आदमी है। थानेदार बहुत अच्छा ज्ञान वाला आदमी था उसने बोला बिल्कुल राइट एक विकलांग औरत के ऊपर ये इतना अन्याय कर रही है साले सब ये मौली और दारूड़ी और गुंडे गर्दे यही है पीटो सालों को पकड़ लिया उनको। फिर भी मेरी माँ ने इनके ऊपर रेम खाया मेरी नानी इनके ऊपर कि सर ये क्या है इनका दिमाग तो काम करता नहीं है ये सारे इनको बिड़ा के लेके आए ये इस फंदे के अंदर ही नहीं है इनको तो बाहर भेज दिया थाने के अंदर अब उनकी पिटाई स्टार्ट हो गई अंदर। तो सब रिश्तेदार तो अब रिश्तेदार को हाँ सामने कोई हाथ लगाएगा तो अपने पेट तो बढ़ेगा पर बाद में क्या किया जो उनको अंदर बिठवा दिया। फिर मेरी माँ ने बोला भाई इनको पकड़ लिया है हमारे समाज के है पर इसने उनका राजीबा करवाया बाहर निकलवाया उल्टा ही बाहर निकला कि जिंदगी भर के फेल जमने ले ली उनकी जिंदगी हम जिंदे रहेंगे जब तक रुकमा का नाम नहीं लेंगे प्रोग्राम करे तो क्या चाहे मन बड़े जो करे इसीलिए हमारे को समाज वाला नाम नहीं लेता है नहीं तो हमारा कभी घर भी जला देते ही। Today, a truce is maintained within the community because of Rukma's decision to let them off from the police station. Developed her own style of singing, one that is distinct from the other manganiyar singers. मैं हूँ तो मैं क्लास सिंगर तो मेरे जैसा वो गला नहीं कर सके मेरी जैसे वो गायकी नहीं कर सके तो मेरी जाति वाला रही थोड़ी आत्मा में जल रही है ही कह रुकमा जी मर जा तो भी ठीक है। In the late 90s, Rukma was discovered by the commercial world. She featured in the highly successful album Manke Manjire along with greats like Shubha Mudgal. A different world suddenly knew her voice. But this new success also brought problems. आप लोग पूछो कि रुकमा जी का कार्यक्रम मैं देना चाहती हूँ आप लोग मेरी जाति वालों ने कहो कि आप गांव जाओ बाड़मेर में जाए रुकमा जी को क्या देना नहीं नहीं रुकमा जी तो पागल हो गए दिमाग ठीक नहीं है आप किसी बात कर रहे हैं तो आप देखोगे अरे भैया रुकमा जी दिमाग ठीक नहीं है
तो फिर गाना कैसे गाएगी, तो उनको भूल पाड़ दे मेरी जात। अभी ये ठीक है, चिट्ठी को याद है कागज, तो मेरे डाक है उस जगह, रामसर में डाक भी है, तहसील भी है, सब है। तो कोई डाकी आया कि रुमा जी लो आपकी चिट्ठी, आपका फलानी फलानी जगह की कार्यक्रम है। तो मेरी जाति वाला सुने के आइए रुमा जी क्या है, तो मैं तो भोला शंभू हूँ, हमें कहीं कब प्रोग्राम का ही चिट्ठी आई है। तो बोलते हैं कि हाँ हाँ मैं आपका मामा जी हूँ, मेरे को ले जाना। कोई बोलता मैं आपका भाई हूँ, मेरे को ले जाना। तो ऐसी है कि वो लालच है, वो प्रोग्राम देने बाद में आप अपनी रकम ले जाके घर पहुँच जा। तो रुकमा जी ने पूछा कोई नहीं कि रुकमा जी कहाँ बैठी है, फिर महीने में कोई प्रोग्राम आ जान के आज आ गया, हाँ रुकमा जी तुम मेरी भाने जी है। तो पहली बीच में भाने जी कहाँ चले गई है। Rukma continues to make light of her troubles, including her disabilities. In fact, she even attributes her freedom to perform to her not having use of her legs. Rajputo ke parda ho gaya aur Rajputo ki manganiyar hai unke bhi parda ho gaya. Phir program dena sab loka ke samne banav karna to apo apra dimag hai. तो उनका आदमी कहता है कि मेकअप करना, कपड़ा पहनना, सामना प्रोग्राम पेश करना, तो दुनिया लोग सब मेरी औरत को देखता है। तो दिमाग में कोई एक चीज़ घुस जाए तो कह मैं अंग्रे बाहर निकाल नहीं सकूँ तो क्या देखेगी रुकमा जी, तो बिकलाम है। तो मेरे समाज वाले कहे चाहो आप प्रोग्राम दियो। Today, Rukma still depends on singing for the veiled women of the Yajman's family, for her daily essentials, and on their continuing benevolence. Commercial performances are still and making ends meet is a continuing worry. Success is not a food house.